दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आपके एलईडी टीवी में अगर आवाज़ नहीं आ रही है, साउंड नहीं आ रहा या फिर कभी आता है कभी नहीं आता है या फिर आवाज़ कट कट के आती है या फिर आवाज़ आ ही नहीं रही, तो आप कैसे अपनी प्रॉब्लम को सोल्व करेंगे आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर अपनी प्रॉब्लम को सोल्व करने के लिए आप क्या करेंगे, सबसे पहले तो आपको देखिए इस तरीके से सेटिंग्स में आ जाना है। अब देखिए यहाँ पर जब आप अपने इसमें जो है सेटिंग्स में आएंगे तो आपको यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शंस जो है देखने मिल जाएंगे। इसमें देखिए फ्रेंड्स आपको एक ऑप्शन दिखेगा डिवाइस प्रीफरेंसेस का, आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देखिए आपके सामने काफ़ी सारे ऑप्शंस यहाँ पर जो है देखने मिल जाएंगे। अब इसमें आपको जो है नीचे आना है, इस तरीके से आप नीचे आएंगे और देखिए यहाँ पर फ्रेंड्स आपको एक ऑप्शन मिलेगा साउंड का, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। सिस्टम साउंड्स अगर आपने फ्रेंड्स इस तरीके से बंद कर रखा होगा, सबसे पहले तो आपको यहाँ पर इसको जो है ऐसे ऑन कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस देखने मिलेंगे। अब देखिए यहाँ पर कुछ सेटिंग्स होती हैं, अगर आप इनको यहाँ पर जो है गलत तरीके से सेट कर देंगे तब भी इस तरह की प्रॉब्लम्स आ जाती है। तो आप सिंपली नीचे आएंगे, रीसेट टू डिफॉल्ट का आपको एक ऑप्शन मिलेगा, सिंपली आप इसको येस कर देंगे। यह करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर फिर आप जो है क्या करेंगे, अपने एलईडी टीवी को एक बार बंद करके फिर आप जो है दोबारा से उसको ऑन करेंगे और फिर आप रिट्राई करेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपकी जो प्रॉब्लम होती है फ्रेंड्स वह सोल्व हो जाएगी। अगर आपकी प्रॉब्लम भी सोल्व नहीं होती है तो सिंपली आप क्या करें, अपने यहाँ पर जो एलईडी टीवी है इसको एक बार आप जो है सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेंगे। ठीक है, अगर इसका सॉफ्टवेयर अपडेट आ रहा होगा तो सिंपली आप इसको अपडेट कर लेंगे। देखिए दोस्तों, अपडेट करने से यहाँ पर देखिए सिस्टम अपडेट इस तरीके से आपको देखने मिलेगा, क्लिक करेंगे और देखिए अगर इसका अपडेट आ रहा होगा तो आपको इसको जो है अपडेट कर लेना है। ठीक है, और उसके बाद यहाँ पर सिंपली आप रिट्राई करेंगे तो आपकी प्रॉब्लम यहाँ पर सोल्व हो जाएगी। तो देखिए दोस्तों, सिंपली आप ये करेंगे और आपकी प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगी। यहाँ पर आपको सेटिंग्स पे क्लिक करके और इसमें आपको देखिए डिवाइस प्रेफरेंसेस पे क्लिक करके अबाउट पे क्लिक करेंगे, री स्टार्ट का आपको एक ऑप्शन मिलेगा। ठीक है, आप सिंपली यहाँ पर जो है इस पर क्लिक करके इसको री स्टार्ट कर देंगे तो एक बार ये स्विच ऑफ होकर फिर स्विच ऑन हो जाएगा और फिर आप यहाँ पर देखेंगे फ्रेंड्स तो आपकी प्रॉब्लम यहाँ पर सोल्व हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, थैंक यू।